बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है सुहेल अनवर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल किचन फॉर लकी पीपल्स। तो मेरे अजीज दोस्तों, कुछ अरसे से तबीयत बहुत ही नासाज थी, इसकी वजह से वीडियो नहीं बना पा रहा था। तो अब अल्लाह के शुक्र है कि अल्लाह ने सेहत से नवाजा, तो अब आपके सामने वीडियो हाजिर है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए खांसी, नज़ला, जुकाम और इस तरह की और बीमारियां जो सर्दियों में आमतौर पर होती हैं, उनसे बचाव की बेहतरीन किस्म की रेमेडी लेके आया हूं, जो कि मेरे दादा डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम साहब की बेहतरीन रेमेडी में से एक है, जिसे हम बचपन से इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं। और अल्लाह के फजलो करम से कभी भी सर्दियों में या किसी और तरीके में हम कभी बीमार पड़ जाते थे, नज़ला जुकाम पड़ जाता था, तो कभी भी इस नुस्खे की वजह से हमें कोई मुश्किल नहीं हुई। और आज जो मैं आपके सामने फिर से वीडियो बना रहा हूं, तो उसके अंदर भी इस नुस्खे का बहुत अमल दखल है। इसी को रोज पी पी कर अल्लाह के फजलो करम से फिर से मैं सेहतयाबी हासिल की है। एक कहवा जब आप सर्दियों में यूज करेंगे तो इंशाअल्लाह सर्दी, नज़ला, जुकाम वगैरह और इस तरह की और चीजें आपसे कोसों दूर रहेंगी। ये मेरा दावा है इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पतीली के अंदर 2.5 कप के करीब पानी डालेंगे। ये रेसिपी, ये रेमेडी 2 लोगों के लिए है, तो आप 2.5 कप इस्तेमाल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब पानी में अच्छी तरीके से बॉयल आ जाए तब हम इसमें 2 अदरक के टुकड़े डालेंगे। अदरक आप जानते हैं कि एंटी बैक्टीरियल होता है और ये नज़ला जुकाम वगैरह के लिए बहुत ही मुफीद होता है, इसलिए आप अदरक के 2 टुकड़े इस्तेमाल करेंगे, 1-1 इंच के। फिर हम इसमें दालचीनी का 1 टुकड़ा डालेंगे। दालचीनी आप जानते हैं कि एंटी बैक्टीरियल होती है और नज़ला जुकाम के जो जरासीम होते हैं उनको खात्मे के लिए बहुत मुफीद है ये। फिर हम इसमें 6-7 के करीब लौंगे शामिल करेंगे। लौंग सांसों में तरोताजगी पैदा करती है और सांस में जो तकलीफ होती है लेने में, खांसी, नज़ला, जुकाम के बाद, उसके लिए आसानी पैदा करती है। इसके बाद हम इसमें 3 के करीब इलायचियां शामिल करेंगे। ये एंटीबायोटिक होती हैं और मुंह की बदबू दूर करती हैं। ये हलक में आराम की कैफियत पैदा करती हैं। इसके बाद जो हम इसमें चीज शामिल करेंगे, ये आप स्टिक्स ही देख रहे हैं, ये मुलेठी है। ये नज़ला जुकाम वगैरह में बहुत मुफीद है और इसके इस्तेमाल करने से प्यास की शिद्दत भी कम होती है। और इसके दीगर फायदे में जो शामिल है वो है सांस की बीमारियां दूर करती है, जिगर को सेहतमंद रखती है, वजन कम करने में मदद करती है, मैदे के अल्सर को खत्म करती है और कुव्वत मुदाफत में बहुत ही मुफीद इजाफा करती है ये। इसके अलावा भी इसके बहुत सारे फायदे हैं। इससे आप थोड़ा धोकर और थोड़ा कूट कर इसे इस्तेमाल करेंगे ताकि इसके अज्जा आराम से पानी के अंदर मिल जाए। ये थोड़ी मीठी होती है, इसलिए जायका इसका कावे का बहुत अच्छा बन जाता है। आप मुलेठी डालकर इसे अच्छी तरह फेंटेंगे। ये जो आप पीलापन देख रहे हैं कावे के अंदर, ये मुलेठी की वजह से है। दवाई इतनी जल्दी असर नहीं करती है जितना ये कावा आप पे असर करेगा। इंशाल्लाह इसका 1 कप पीते ही आपको जादुई असर मिलेगा आपके जिस्म जान के अंदर। आपकी सांस की नाली ऐसी खुल जाएगी जैसे कभी उसमें तकलीफ थी ही नहीं, और आपका नज़ला जुकाम ऐसा रुक जाएगा जैसे कि कभी था ही नहीं। इंशाल्लाह बहती नाक वगैरह जो भी है उस कावे की वजह से आपके इंशाल्लाह अल्लाह आपको सेहत देगा। इन तमाम अज्जा को 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरीके से पकाइए ताकि इसके तमाम खुसूसियात कहवे के अंदर शामिल हो जाएं और यह आपको फौरी फायदा दे। कहवा माशाल्लाह से हमारा तैयार है। अब हम इसे कप निकालते हैं। अब हम इसमें एक चीज और इस्तेमाल करेंगे जो इसके इफादियत में और इसके जायके में 200% इजाफा कर देगा। अब हम इसमें 1 टेबलस्पून के करीब शहद शामिल करेंगे। और शहद के बारे में तो आप जानते ही हैं कि ये क्या चीज है, कितने फायदे हैं इसके, और ये सुन्नत भी है। अगर शुगर पेशेंट ये कहवा इस्तेमाल करें तो वो शहद को अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी बच्चे वगैरह को ये पिलाएं तो शहद जरूर शामिल कीजिएगा ताकि बच्चा आसानी से इसे पी सके। इंशाल्लाह ये रेमेडी आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत फायदा होगा नज़ला जुकाम वगैरह में। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये रेमेडी आपको बहुत पसंद आई होगी। तो प्लीज हमारे चैनल किचन फॉर लकी पीपल्स को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम आइंदा भी आपके लिए इस तरह की बेहतरीन रेसिपीज ला सकें। तब तक के लिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हम सबको अपनी जुबान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन।